हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं आमिर हुसैन और आज हम स्कॉर्पियो की व्हील आर्च रिपेयर करने वाले हैं। आप देख सकते हैं ये टूट गई है। ये अगर हम नया डालेंगे तो 3500 रुपये का नया आता है, लेकिन हम इसी को रिपेयर करेंगे जिसमें हमारा रिपेयरिंग चार्ज ओनली 500 रुपीज़ होगा और पेंट का चार्ज अलग है जो कि 1200 रुपये होगा। तो बने रहिए हमारे साथ और देखिए हम इस टूटे हुए व्हील आर्च को रिपेयर करते हैं और कैसे न्यू बना देते हैं। व्हील आर्च हमने निकाल लिया है और अब हम इसको प्लास्टिक वेल्डिंग करेंगे। देखिए कितना ज़्यादा टूटा हुआ है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा हौसला बढ़ाएं। ये अंदर वाला लॉक हम निकाल लेंगे और ये इसका जो टूटा हुआ पीस है इसको करेक्ट सेट करने के बाद इसको हम प्लास्टिक वेल्डिंग करेंगे। अल्लाह मेरे को जान नहीं देनी, सब जगह पैसा तो यहीं रह जाएगा। देखिए जो टूटा हुआ पीस था उसको हमने प्रॉपर फिट कर दिया है। ये देखिए पूरा फिट हो गया है। अब हम इसको थोड़ा थोड़ा वेल्डिंग करेंगे और उसके बाद वायर मैश लगा के इसको अच्छे से वेल्डिंग कर देंगे। ये जस्ट हमने इसको रोक दिया है वेल्डिंग करके और ये प्रॉपर एकदम बैठ गया है। और अब हम इसमें अंदर वायर मैश लगाएंगे, ये वाली। इससे स्ट्रॉन्ग बना रहेगा और दोबारा नहीं टूटेगा। वायर मैश को जो है हम हीट गन से हीट करके इसको इसके प्लास्टिक के बीच में घुसा देंगे। उससे इसकी पावर बनी रहेगी। ऊपर से अलग से नहीं रखते हैं वरना पावर नहीं। देखिए वायर को हीट करके हमने इसमें प्लास्टिक के अंदर में पहुंच गया है और अब उसके ऊपर से हम ये स्टिक गर्म करके पिघला के इसके ऊपर अच्छे से फिट कर देंगे। इससे इसको डबल पावर मिलेगा और ये दोबारा यहाँ से नहीं टूटेगा। देखिए कितनी फिनिशिंग से काम हो रहा है और आप देख सकते हैं वो ज़रा सा वायर मैश आपको दिख रहा होगा जहाँ पे इस वक्त वेल्डिंग चल रहा है। आपने ज़्यादातर देखा होगा कि एक वाइट कलर की रॉड है, उसको पिघला के ऊपर ग्रेड पे डालते हैं। तो उससे क्या है ना, उससे प्रॉपर वेल्डिंग नहीं होता है और कुछ समय बाद ही वेल्डिंग टूट जाता है। लेकिन इसमें वेल्डिंग टूटने की कुछ भी चांस नहीं है। ये आप ये समझ लीजिए जैसे हम घर में लेंटर डालते हैं ना, उस तरीके से उसमें रॉड्स वगैरह लगाई जाती हैं। इसी तरीके से ये वही काम है, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल गई है वायर मैश से, तो इसलिए इसी जगह से ब्रोकन नहीं होगा, दूसरी जगह से हो जाएगा। वेल्डिंग का काम पूरा हो गया है और अब हम इसको फिनिशिंग दे रहे हैं बाहर।
एक नॉर्मली ब्लेड है उससे फिनिशिंग करते हैं। देखिए ये वेल्डिंग हो चुका है और इसमें पेंट का काम शुरू होगा। ये हमारे पास 80 ग्रेड का जो है सैंडिंग पेपर है। 80 ग्रेड के सैंडिंग पेपर से हम इसे सेंटर से सैंड करेंगे और फिर इसमें पुट्टी लगा रहे हैं। ये हमारे पास PPG की बोलेक्स पुट्टी है। पुट्टी लगाने से पहले हमने इसमें प्लास्टिक प्राइमर का यूज़ किया है, क्योंकि अगर प्लास्टिक प्राइमर यूज़ नहीं करेंगे तो ये पुट्टी यहाँ से निकलने लगेगी। अब 80 ग्रेड के पेपर से इसको सैंडिंग करेंगे, फिर 120 से सैंडिंग करेंगे और बाद में इसको प्राइमर वर्क करेंगे। देखिए हमारा पेंट का काम पूरा हो चुका है। अब फिनिशिंग देख सकते हैं, इसमें हमने 2 कोट पेंट दिए हैं। आप देख सकते हैं हमने क्लाइडिंग को फिट कर दिया है और पेंट में आप फिनिशिंग देखिए कितनी ज़्यादा फिनिशिंग है। और जो इसकी शेप थी, शेप भी नहीं बिगड़ी है बिल्कुल भी, वेल्डिंग में एकदम प्रॉपर शेप है। तो ये देखिए, आपको हमारा वर्क कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।